गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। आज आपके लिए बहुत ही खास एप्लीकेशन लेके आया हूँ। ये खूब ही खास है। अगर आप नया नया लुक देखना चाहते हैं अपनी फ़ोन पर तो मैं खूब ही खास लेके आया हूँ आपके लिए। तो चलो दोस्तों स्टार्ट करते हैं। लेट्स फॉर डू इट। सबसे पहले आपको मेन्यू में जाना है। मेन्यू में जाने के बाद आपको जाना है प्ले स्टोर में। प्ले स्टोर में जाने के बाद आपको सर्च बॉक्स में टाइपिंग करना है ओ स्पेस देके फिर से ओ लिखना है। ये देखिए सबसे ऊपर में जो आ गया है ओरा लॉन्चर फॉर एंड्रॉइड ओ 8.1 ओरा लॉन्चर, जो मैंने तो पहले से डाउनलोड कर चुका हूँ। इसका रेटिंग भी बहुत अच्छा 1 मिलियन डाउनलोड कर चुका है। ये देखिए इसका अगर आप देखना चाहते हैं रेटिंग बहुत अच्छा से ओपन करते हैं। इसको ओपन कीजिए तो आपका इंटरफेस ऐसा आएगा। फिर इसके बाद यहाँ पे क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद आप फिर से यहाँ पे क्लिक कीजिए तो आपको दो ऑप्शन मिलेगा, आप कौन सा यूज़ करना चाहते हैं। तो मैं ये वाला यूज़ करूँगा। आपका अगर आप ये वाला यूज़ करना चाहते हैं ये भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैं तो बेस्ट ऑप्शन के लिए बोल रहा हूँ ये वाला यूज़ कीजिए, ये बहुत अच्छा है। इसका नेक्स्ट ऑप्शन आएगा तो इसके बाद आपको कौन सा यूज़ करना है, दो यूज़ करना है, लेकिन मैं यूज़ नहीं करूँगा। जो है वही पे रहने दूँगा, मैं वही अच्छा लगता है। आप भी अगर अच्छा नहीं लगा तो आप ये भी यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट करने के बाद आपको कौन सा यूज़ करना है, ये वाला ये, लेकिन मुझे ये यूज़ नहीं करना है, मुझको ये करना है। तो मुझे ये प्रिंट बहुत अच्छा लग रहा है इसलिए मैंने ये यूज़ किया। तो इसके बाद फिर नेक्स्ट कीजिए। इसके बाद फिर ऐसा आएगा तो यहाँ पे देखिए गूगल का जो साइन है वो अलग अलग दिखाई दे रहा है। इसमें अगर क्लिक कीजिए तो ऐसे दिखाई देगा, इसमें ऐसा। तो मैं यही रहने दूँगा, ये बहुत अच्छा होता है मुझको। इसके बाद यहाँ पे क्लिक करना बोल रहा है तो यहाँ पे पहले से क्लिक है। अगर आपको वर्ड क्लिक नहीं है तो आप क्लिक कर लीजिए। इसके बाद अप्लाई कर दीजिए। अगर आपको वर्ड ये आया, अगर ऐसा आया तो ऐसे कीजिए, ये वाला क्लोज कर लीजिए, ऐसा कर लीजिए। इसके बाद यहाँ पे क्लिक कीजिए। ये देखिए दोस्तों इंटरफेस आपका ऐसा आएगा। ऐसा आने के बाद आपको यहाँ पे क्लिक करना है। देखिए इसके अंदर का चेंज हो चुका है। ये देखिए आपको ये ऐसा होगा। अगर आप इसको चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ पे क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ क्लिक कीजिए। इसके बाद इंटरफेस आएगा, इसको ऐसे कीजिए। इसका यहाँ पे देखिए यहाँ पे जो साइन है आप ये साइन देख कर सकते हैं। मुझको ये और अच्छा लगता है इसलिए मैं ये यूज़ कर रहा हूँ। ये देखिए हो चुका है। अगर आप इसका सेटिंग में जाएंगे तो यहाँ पे जाइए, यहाँ पे कीजिए, ये देखिए सेटिंग में लिए आप। सेटिंग करने के बाद आप क्या करें, साइजिंग कलर आपका ये रहा है, आप कौन सा यूज़ करना चाहते हैं। तो मैं ये रहने दूँगा क्योंकि ये मुझे अच्छा लगता है। ये देखिए चेंज हो चुका है। अगर दोस्तों अगर आपको ये बहुत ही अच्छा लगा तो प्लीज़ दोस्तों प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा। प्लीज़ दोस्तों प्लीज़, थैंक यू फ्रेंड्स, सब्सक्राइब कीजिएगा। थोड़ी देर बाद मेरा भी एक नया वीडियो लॉन्च होने वाला है। अगर वो आप लोग को अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक दीजिएगा।